वालेकुम आज का हमारा टॉपिक है कि होम्योपैथिक में जो पोटेंटी पोटेंसियाँ हैं जैसे क्यू है वन एक्स है थ्री एक्स है सिक्स एक्स है थर्टी है टू हंड्रेड है वन एम है टेन एम है फिफ्टी एम है सी एम है एल एम है तो इसका जो है वो क्या जो है वो क्यों इतनी पोटेंसियाँ बनाने की हमें जो है होम्योपैथिक में जरूरत पड़ी और कौन कौन सी पोटेंसियाँ जो हैं वो कहाँ पे इस्तेमाल हो सकती हैं सबसे पहले हम अपने टॉपिक पे जाने से पहले आप सबसे गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और जो भी टॉपिक होम्योपैथिक के मुतालिक है इसके हवाले से आप नीचे कमेंट्स करें ताकि हम उस पर भी इंफॉर्मेशन वीडियो आपको दे सकें सबसे पहले हम बात करेंगे के क्यों। क्यों को बाज होम्योपैथिक जो है वो कहते हैं कि ये होम्योपैथिक नहीं है या ये होम्योपैथिक से बाहर है तो सबसे पहले क्यों को समझने के लिए हम ये बात देखेंगे कि बनता कैसे है। सबसे पहले जो मटेरियल है हर्बल मटेरियल है या जो भी मटेरियल है हम उसे खास रेशो मिक्स करके और करके उसे जो है वो क्यों बनाते हैं जो है ये होम्योपैथिक की पहली सीढ़ी है इसलिए आपको मैं अपने तजर्बे की बात बताऊंगा कि मैंने आज तक ना ही मुखालफत की है या ना ही थर्टी की ना ही टू हंड्रेड की ना ही वन एम की और ना ही सी एम की और हर एक पोटेंसी की एक अपनी अहमियत है हर पेशेंट के लिहाज से अलामतों के लिहाज से पेशेंट के इम्यूनिटी के लिहाज से पे केस में ये भी करना भी एक फन है जिसे हम आगे जाकर जो है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता मैं आपको बताता चलूं कि मैंने अपना जब होम्योपैथिक के कैरियर के का आगाज किया तो थर्टी और टू हंड्रेड से किया जब थर्टी और टू पोटेंसीज में मुकम्मल महारत हासिल हुई और देखा कि पेशेंट बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और मसाइल आए या नहीं आए वो एक अलग टॉपिक है कि उसके बाद हमने मैंने अपने उस पर महारत हासिल करने के बाद उन लोगों को भी फॉलोअप किया जो क्यों के हामी थे देखना चाहा कि क्यों क्या कहता है तजर्बे तो में जब इस्तेमाल किए तो उसमें बहुत सी चीज़ें पता चलें कि हर को आप 10-10, 20-20 या 40-40 कतरे इस्तेमाल अपने पेशेंट को नहीं करवा सकते कुछ क्यू हैं जिन्हें आप जो है वो पांच कतरे यूज़ करवा सकते हैं कुछ क्यों के दस कतरे करवा सकते हैं कुछ का एक कतरा आप यूज़ करा सकते हैं और यहाँ तक कुछ क्यों देखे गए जिनका मैं जिक्र नहीं करूँगा कि कोई अनजान होम्योपैथिक उसका एक्सपेरिमेंट ना करे और उसका हवाला जो है सबसे ज़्यादा जो हमारे तिब में पढ़ी जाने वाली बुक है यानी कि जिसने शोहरत हासिल की है वो बोरक्स का मटीरिया मेडिका है उस मटीरिया मेडिका में भी उसके क्यों का हवाला मौजूद है कि आप इसे आधा कतरा इस्तेमाल कराएं अब उस आधे कतरे को इस्तेमाल करने के लिए जो है वो क्या तरीका कार मैंने इख्तियार किया वो भी आपको बताता हूँ कि उसे मैंने एक पेपर की छोटी सी स्टिक बनाई और उस पर एक कतरा फेंक के उसे वहाँ से झाड़ दिया और फिर उस स्टिक को पानी में डिप किया और फिर उसे पेशेंट को यूज़ कराया अब मुखालफ मुखालफत जो करते हैं क्योंकि वो मदर टेंशर के इस्तेमाल में वो एक लिहाज से दुरुस्त भी करते हैं कि जो अनजान होम्योपैथिक है जिसका एक्सपीरियंस ये नहीं है कि कौन सा क्यों कितनी मकदार में इस्तेमाल करना है वो इससे जो है वो अपनी प्रैक्टिस को डैमेज भी कर सकते हैं। अब क्यों का जो इस्तेमाल है उसे हमने देखा कि वो मुखलिफ क्यो मुख्तलिफ जो है वो, वो तरीकाकार से इस्तेमाल होते हैं और क्यों जो है उसका सोर्स भी जानना जरूरी है मसलन आपको बहुत मरूफ दुआ है नेक्सोमी का अब इसका सोर्स जो है वो कुचला है अब कुचले को जब हम हमें सोर्स मालूम है तो हम उसका क्यों कभी भी नहीं इस्तेमाल करेंगे अगर कोई अपने 20, 25, 30 साल के एक्सपीरियंस के बाद इस्तेमाल करना चाह रहा है, तो वो भी ध्यान से करेगा वो देखेगा कि इसे मैं मज़ीद जो पोटेंटाइज किया हुआ है यानी कि जो एक्चुअल फार्म थी उसमें 190 या 110 जो भी फार्माकॉपिया में इसका लिखा हुआ है उसके मुताबिक जब इसका क्यो तैयार किया है तो उस क्यो को हमने आगे जा प्रैक्टिस में इस्तेमाल कैसे करना है सबसे पहली बात के जो मैं आपको अपने तजर्बे की रोशनी में बताऊंगा क्योंकि मैंने आपने अपना तजर्बा आपके साथ शेयर किया कि मैंने टू हंड्रेड से अपने कैरियर का आवाज किया फिर उसके बाद क्यों पे आया और उसके बाद मैं वन एम पे आया और उसके बाद मैंने सीएम को भी देखा कि सीएम क्या कर रही है तो सीएम का भी मेरे पास इस्तेमाल बहुत ज्यादा है मगर जब आप क्यों इस्तेमाल करते हैं या क्यों को आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो कम से कम आपका एक्सपीरियंस जो है प्रैक्टिस का एक्सपीरियंस पंद्रह से बीस साल मिनिमम बीस साल से ज्यादा होना चाहिए आपको फिर जो है वो आप शायद इससे बेहतरी कर सके मगर क्यों में मैंने जब अपनी प्रैक्टिस में क्योंकि मैं अपने तजर्बे की बात बता रहा हूँ कि इस्तेमाल किया तो मैंने देखा कि शॉर्ट टर्म बहुत क़लील मुद्दत के लिए पेशेंट को फाका होता है और बास यहाँ पे देखा कि जहाँ हमने बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए फाका देना है वहां पे यूज भी किए और एक दो केस केस ऐसे भी मैंने डील किए जिसे जो था बहुत सीवियर इंजरी थी और उसे हमने यूज किया और उसे बेहतर किया मगर क्यों को एक आम बंदा जो है या जिसका एक्सपीरियंस होम्योपैथिक में न्यू कमर है या वन ईयर टू ईयर थ्री ईयर फोर ईयर वाले तो दस ईयर वाले तो इस्तेमाल ही ना करें ना बस वो क्यों एक जो इस है जो आम क्यों है अल्फा अल्फा हो गया या इस किस्म के हो गया आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं मगर क्यों जो क्योंकि जब बात आती है मदर टेंशन की बात आती है तो, तो फिर अल्फा अल्फा की बात नहीं आ, रह जाती जब हम कहेंगे कि क्यों बिल्कुल आप इस्तेमाल करें तो फिर वो मदर सिर्फ अल्फा अल्फा तक या एबनास्टेवा तक महदूद नहीं रह जाती उसमें क्यों में एकोनाइट भी आ जाता है आ जाता है नेक्सोमिका भी आ जाता है क्यों में, क्यों में और बहुत से क्यों ऐसे आ जाते हैं जो आप बिल्कुल अपने बीस साल के एक्सपीरियंस से पहले तो इस्तेमाल करवा ही नहीं सकते पेशेंट को आप अगर करवा रहे हैं तो वो ज्याप्ती ही करेंगे अपने साथ करेंगे या किसी के साथ भी कर रहे हैं अब थर्टी टू हंड्रेड हर बंदा इस्तेमाल करता है ठीक है उसके बाद अपने मैंने जो वन एम टेन एम और सी एम को भी देखा फिर इन सब पे जब गौर फिक्र किया देखा के ये क्या मामला है कि अगर जो है दवाई एक है तो कंपनी या चीज बनाने वाले उसे सिर्फ थर्टी में बना दें या वन एम में बना दें या सी एम में बना दें बस कहेंगे दवाई है या दो किसी पटेंसी में बना दें अब मल्टीपल प्रोटेंसियों में मार्केट में या फार्माकोपिया की रोशनी में या लाइट बिल मिसल को पोटेंटाइज करने की तरीकाकार को इसे हम एक अलग टॉपिक पे डिस्कस करेंगे तो उस पर जो है वो क्यों बनाई गई थर्टी की क्यों जरूरत पड़ी टू हंड्रेड की क्यों जरूरत पड़ी वन एम की क्यों जरूरत पड़ी टेन एम की क्यूँ जरूरत पड़ी फिफ्टी एम सी एम एल एम क्यों इन इन सब टेंसियों को मल्टीपल बनाने की क्यों एक ही दवाई को जरूरत पड़ी तो इस पर हम नेक्स्ट लेक्चर इस पे भी देंगे क्योंकि मेरे पास पासियों की कलेक्शन ऑफ मेडिसन शायद इतनी महदूद है आपको उसका व्यू भी दिखाएंगे किसी वीडियो में अपनी डिस्पेंसरी का कलेक्शन ऑफ मेडिसन मेरे पास कम है मगर पोटेंसी ऑफ मेडिसन मेरे पास बहुत ज़्यादा है मेरे कहने का मतलब है कि एक दवाई मेरे पास अगर क्यों में पड़ी हुई है तो वन एक्स में भी पड़ी हुई है थ्री एक्स में भी पड़ी हुई है सिक्स एक्स में थर्टी में टू हंड्रेड में वन एम में टेन एम में फिफ्टी एम में सी एम में पड़ी हुई है तो मैंने अपनी अपनी एक प्रीवियस यानी कि अपने पुराने तजर्बा जो गुजरे हैं क्योंकि मैं एक नाइनटी सेवन से प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो मैंने उसमें देखा कि हर पोटेंसी का हर पेशेंट पे एक अपनी अहमियत है और ये केस टेकिंग जैसे एक आर्ट है पोटेंसी सेलेक्ट करना भी एक आर्ट है कि आप पोटेंसी कैसे सिलेक्ट करेंगे पोटेंसी की सिलेक्शन पे भी हम इंशाल्लाह वीडियो बनाएंगे आमतौर पे लोगों ने जो है वो सादे से फार्मूले रखे हुए हैं कि जो है वो एज वाइज फार्मूला रखा हुआ है वेट मगर ये एज और वेट वाईज वेट वाईज वेट वाले जो हैं वो 100 हमारी होम्योपैथिक तिब के साथ नहीं हैं के, है के वजन किया उसे इतने मिलीग्राम दे दी उसके एज देखी उसे इतने हमारा जो है वो पेशेंट की अलामत और डिजीज और, विटल, फोर्स और इन चीजों का जो सब मामला आते हैं उसे देख के सिलेक्शन की जाती है बाज जहाँ पे बाज पेशेंट है मैं वहाँ पे अगर वन एक्स दे रहा हूँ सिक्स एक्स दे रहा हूँ तो वहाँ पे मैं सीएम नहीं दे रहा जहाँ पे मैंने सीएम देनी है एक ही दवाई की मैं बात कर रहा हूँ मैं मल्टीपल दवाइयों की बात नहीं कर रहा एक मेडिसन जिसे हमने एक पेशेंट की मैंने हिस्ट्री ली एक मिनट के लिए या एक घंटे के लिए उससे जो है वो मदर टेंचर दिया या मदर टेंचर नहीं दिया सिक्स एक्स दे दी अब उस पेशेंट को मैं वन एम नहीं दे रहा मैं उसे सिक, अगर नहीं है मेरे पास मसलन के मैंने उसकी सिलेक्शन कर ली एक पेशेंट की हिस्ट्री लेकर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि थर्टी मेरे जहन में आ गया मैंने उसकी सिलेक्शन की मैंने कहा कि अब जो है वो थर्टी जो है वो इसे देनी चाहिए तो जब अब मैंने जब अपनी डिस्पेंसरी में देखा तो थर्टी अवेलेबल नहीं थी टू हंड्रेड अवेलेबल थी बारह एक्स अवेलेबल थी वन एम अवेलेबल थी क्यों अवेलेबल था सी एम अवेलेबल था मगर थर्टी नहीं थी तो मैं उसे ये नहीं करूँगा कि मैंने उसके लिए थर्टी को जो है वो बेहतर समझा तो मैं उसे जो है वो टू हंड्रेड दे दूँ मैं पेशेंट को वेट करा लेता हूँ पेशेंट को प्लास्को दे दो पेशेंट को कुछ और दे दो मगर वो थर्टी जो है वो खरीद के परचेज करके लाऊंगा ताकि पेशेंट की जो एग्जैक्ट मैंने सिलेक्ट की है कि इसके लिए थर्टी ही बेहतर है अब दूसरे पेशेंट की केस ट्रेकिंग की उसकी सारी देखा क्योंकि हो पे होम्योपैथिक में हम मर्ज़ का नहीं मरीज़ का इलाज कर रहे हैं हर पेशेंट की एक ही मर्ज पे हिस्ट्री मुख्तलिफ है उसका ड्रग्स पिक्चर मुख्तलिफ है उसके कुत हयात मुख्तलिफ है तो सी एम फ़र्ज करे मैंने सेलेक्ट कर ली मैंने देखा अपनी डिस्पेंसरी में मैं अपनी तजर्बे की बात कर रहा हूँ मैं आपको होम्योपैथिक नहीं पढ़ा रहा मैं अपने एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि मैंने अपना देखा एक पेशेंट की हिस्ट्री ली मैंने देखा कि Uh, उसके लिए मैंने सिलेक्ट कर लिया सी एम अब पेशेंट जो है वो ओ, जो है वो मेरे पास अवेलेबल नहीं था यहाँ पे मेरे पास सी एम नहीं थी बाकी सारी पेंसियां मेरी डिस्पेंसरी में अवेलेबल थी मैं आपको केस बता रहा हूँ कि मैं ये नहीं करूँगा कि अब सी एम नहीं है तो फिफ्टी एम दे दूँ टेन एम दे दूँ ठीक है या इसे थर्टी दे दूँ ऐसे क्यों दे दू मैंने उसकी केस टेकिंग में सिलेक्ट सीएम कर ली और उसका क्यों भी अवेलेबल है क्यों दे दू नहीं पोटेंसी की सिलेक्शन भी एक बहुत बड़ा है मार्का इसे लोगों ने सीखा है जिनके बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल के एक्सपीरियंस है उन्होंने इन्हें सीख चुके हैं मगर वो शेयर नहीं कर सकते दो चीजों दो तीन वजूहत है जिसकी वजह से वो शेयर नहीं करते एक वजह ये है कि उनके पास अल्फाज नहीं है उनके माइंड में तो वो स्ट्रक्चर चल रहा है यानी कि उन्हें तरीका कार तो एक तो उन्होंने बना लिया अपना मगर उस तरीके कार को वो शकल नहीं दे सकते ऐसे ही है जैसे आपने एक तस्वीर बनानी है तस्वीर आपके जहन में है मगर आर्टिस्ट कोई होगा तो तस्वीर बनाएगा कोई लेक्चर देने वाला होगा या किसी के पास कोई ऐसी कम्युनिकेशन स्किल भी होंगी तो वो कम्यून करेगा दूसरी बात यह है कि जिनके पास एक्सपीरियंस है उनके उनके पास जखीरा पड़ा हुआ है यानी कि अपने फन का उनके पास जखीरा पड़ा हुआ है जिनका पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस साल का तजर्बा है वो शेयर इसलिए नहीं करते कि वो फजूल तनकीज से डरते हैं कि वो कहते हैं कि भाई मैं अब जो है आपके साथ इतना बीस साल का तीस साल का चालीस साल का तजर्बा जो है वो शेयर करूं और आप के, के आपने क्या किया है आपने क्या बताया कुछ भी नहीं बताया तो वो कहते हैं कि हम क्यों फिर शेयर करें इस हवाले से जो है वो इंशाल्लाह आप हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा दो तीन टॉपिक होंगे जो हम आपके साथ चलाएंगे एक टॉपिक तो ये है कि हम आ, मैंने बीस साल के बाद एक अपना छोटा सा सॉफ्टवेयर भी बिल्ड किया है होम्यो क्योंकि होम्योपैथिक का जो प्रॉपर कोई आसान लैंग्वेज में मार्केट में जो है वो सॉफ्टवेयर नहीं था और इसे जो है मैंने ख़ुद बिल्ट किया पहले थोड़ी सी लैंग्वेज जो है उस पर गौर किया मशवरा किया और फिर उसके बाद इसे बिल्ट किया और ये अंडर समझने के प्रोसेस है कि इसे कंप्लीट होने पे उसका भी हम खुलासा बताएंगे कि उसका इस्तेमाल क्या है उसके बाद हमारी कुछ वीडियोस आएंगी कि पोटेंसी जो है उसे कैसे आप जो है वो सिलेक्ट करते हैं कि यही पोटेंसी जो है इस पेशेंट के लिए बेहतर है बेशक वो पोटेंसी थर्टी है टू हंड्रेड है वन एम है टेन एम है सी एम है क्यू है एल एम है और आप उसी को वही देते हैं और उसके बाद आपने अगर चेंज करनी है तो आप चेंज भी कर सकते हैं ठीक है फिर नेक्स्ट पोटेंसी आप कैसे चलाते हैं ठीक है अब इसके बाद हमारा एक वीडियो इन ये वीडियो लंबी हो गई है हम इसे थोड़ी सी मुख्तर करेंगे आ इसके बाद हम कुछ रवायती तरीके चल रहे हैं मार्केट में जो आज से सत्तर साल पहले से ही चल रहे हैं कि मेडिसन हमने डिस्पैच कैसे करनी है मगर मैंने जो है क्योंकि मैं अपने तजर्बे की बात आपसे शेयर करूंगा कि मैंने इसे कुछ अपग्रेड किया डिस्पैच करने के तरीके को जिसमें बाज़ बहुत से एक बहस चल रही होती है यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पे एक बहस चल रही होती है कि कौन सी मेडिसिन अच्छी है इसके तो ड्रॉप्स बिल्कुल नकम्मे हैं इस कंपनी के बाहर ही नहीं आते मेरे पास भी प्रॉब्लम्स हैं उन प्रॉब्लम्स को कैसे मैंने सॉल्व किया है बाकी अगर रेमडीज़ की बात करें तो तकरीबन 99.99 .99 तमाम ही कंपनी की रेमेडीज जो हैं वो अच्छी होती हैं आप खुद जो है अच्छे होने चाहिए आप उसे चेक भी कर सकते हैं अगर आप चेक आप कैसे कर सकते हैं कि इस पोटेंसीज जो है ये जो है ये कंपनी की मैंने पेटेंसी ली है इस पे जो है वो कैसे चेक करेंगे जो मेरा तरीकाकार है जो मैंने इसलिए किया है कि पोटेंसी में ले, ले आया हूँ एक्स वाई जेड कंपनी की क्योंकि मैं यहाँ किसी कंपनी को प्रमोट नहीं कर रहा कि एक्स वाई जेड कंपनी की मैं ले आया हूँ तो अब मैंने देखना है कि इसका इस पेशेंट अभी मेरे पास नहीं आया मैंने इसे देखना है कि इसका रिजल्ट है कि नहीं है तो उसका तरीकाकार भी मैं आपको बताऊंगा अपने तजर्बे को, को मैंने क्या स्टैंडर्ड सेट किए हैं कि मैं फौरी तौर पे ये जान जाता हूं कि पोटेंसी है तो इसमें जो है वो सिलेक्शन भी आपको इंशाल्लाह बताएंगे और इसपे जो सी वीडियो आपको पहले इंफॉर्मेशन चाहिए होगी आप कमेंट्स करें हम उसपे पहले बना देंगे नहीं तो वक्तन वक्त स्टेप बाय स्टेप जो है इस इसपे वीडियो बनाएंगे अब तक के लिए मुझे इजाज़त दें एक नई वीडियो के साथ आपके साथ आपको इंफॉर्मेशन देंगे और अपना एक मंशूर बना लेंगे स्टूडेंट्स के लिए है मेरी कि अपना मंशूर बना लें कि आप किसी को गलत ना कहें